तो हेलो गाइस, तो आज हम बनाने जा रहे हैं 12K के अंदर अंदर बजट पीसी। उसके अंदर आप GTA 5 माइनक्राफ्ट जैसी गेम इजीली खेल सकते हैं और आपको कोई ज़्यादा लैग देखने को नहीं मिलेगा। मतलब प्रॉपर बढ़िया कंडीशन में चलेगी गेम्स। पर लो या मीडियम सेटिंग पे आप अच्छी तरह चला सकते हो। हाई ग्राफिक्स पे थोड़ा आपको दिक्कत दे सकती है, पर इतना भी नहीं, मतलब चल जाएगी। पर चलो चलते हैं आगे और उसको बनाते हैं। सबसे पहले कंपोनेंट्स को चेक करते हैं और उसका टेस्ट भी करेंगे बाद में। तो गाइज़ हम अपने अमेज़ोन में आ गए हैं। तो इसके बाद मैंने सर्च मारा है प्रोसेसर कोम्बो। सबसे सामने मेरे को जेब्रोनिक्स का 4000 का ये कोम्बो दिखा रहा है। इसमें हमें मदरबोर्ड मिल रहा है इंटेल H61 और प्रोसेसर मिल रहा है हमें i5-3470। और उसके बाद हमें DDR3 रैम मिल रही है 8 GB की। और उसके बाद हमें मिल रहा है 8 GB की रैम मिल रही है, तो मैंने कवर कर लिया इसमें। उसके में 2133 मेगाहर्ट्ज़ की क्लॉक स्पीड मिल रही है और एक फ़ैन मिल रहा है, एक कूलर फ़ैन मिल रहा है। मतलब फिर भी वर्थ इट है इसके साथ ये। तो गाइस उसके बाद मैंने अमेज़ोन को दोबारा से खोला है। उसके बाद हमने कैबिनेट सर्च मारा है H61 मदरबोर्ड के लिए, जो कंफर्टेबल हो ना, उसके लिए हमने सर्च मारा है मदरबोर्ड कैबिनेट फॉर H61 मदरबोर्ड। SMPS तो शायद मिलेगा नहीं, वो अलग से ही लेना पड़ेगा। विदाउट SMPS का है, वो सबसे सस्ता आ रहा है। और जो आपको महंगे कैबिनेट के साथ जाना है वो आप उसके साथ जा सकते हैं। वैसे हम तो बिल्कुल $1000 खरीदेंगे, क्योंकि हमने अंडर 12K बनाना है ये ना। तो उसके बाद हमने ये ले लेना है जेब्रोनिक्स का, नहीं जेब्रोनिक्स का सॉरी, जेबियोन का। ये ₹100 का, इनका रेट आगे पीछे जाता रहता है, वो अपने हिसाब से देख लेना आप। और ये हो गया कैबिनेट। गाइस उसके बाद हमने अमेज़ोन पे सर्च मारा है एस एम पी एस सर्च मारते हैं और SMPS लेते हैं पीसी के लिए। वैसे तो SMPS आ जाता है 800-900 रुपये का। ज़्यादा बड़ा SMPS लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि चल जाता है इसमें। जेब्रोनिक्स का 450 मतलब ठीक है वोट का। वैसे 800 का कुछ का पड़ रहा है हमें ये। तो हमें इसका रेट आगे पीछे जाता रहता है, वो देख लेना आप। पर हम मेरे को शायद 800 का पड़ रहा है, इसको हम 800 में खरीद लेते हैं। तो गाइस SMPS के बाद हम SSD की तरफ चलते हैं, क्योंकि SSD के साथ ना हमारा पीसी और फास्ट चलता है और विंडोज़ चलती है, वो करती हैं अपने आप को। हमने विंडोज़ इसमें ले लेंगे हम कुछ 128 GB वाला ले लेंगे वेरिएंट। जेब्रोनिक्स की 128 GB की 1000 की पड़ती है, पर ये ज़्यादातर मिल जाती है 800-900 रुपये की। फिर उसके बाद हमने कीबोर्ड माउस का कॉम्बो ले लेते हैं। वैसे मिल जाते हैं अच्छे रेट में कॉम्बो, तो 600-700 के होते हैं। तो सर्च मारते हैं, कॉम्बो ले लेंगे इकट्ठा, वो हमें ज़्यादा सस्ते पड़ेंगे अलग अलग लेने से। तो कॉम्बो और माउस लेने के लिए हम नीचे चलते हैं। सबसे आगे तो ऐड आ रही है, छोड़ दो। और इसके बाद डेल का आ रहा है। डेल का वैसे अच्छा होता है, मतलब 1200 रुपये का तक पड़ जाता है वैसे। और उससे नीचे भी एक बार ट्राई करते हैं जाके। वैसे ये डेल का वैसे अच्छा होता है। इसके नीचे हमारे को आ रहा है एचपी का भी अच्छा है। मैं खुद प्रेफर करता हूँ एचपी का। एचपी के अच्छे चलते हैं कीबोर्ड। और माउस आप शायद डेल का ले लेना, डेल के अच्छे माउस चलते हैं वैसे। पर एचपी के ना जो ये होते हैं ना कीबोर्ड, ये ज़्यादा अच्छे होते हैं। हर कोई पीसी के साथ कंफर्टेबल हो जाते हैं इजीली थोड़े ना। और जो डेल के होते हैं ना, उनको थोड़ा दिक्कत होती है। 169 रुपीज़ के पड़ रहे हैं, इजीली आप ले सकते हो। तो गाइस हम इसकी टोटल कॉस्ट लगा देते हैं 4079 का। तो हमारा सिर्फ मदरबोर्ड, रैम, CPU, फ़ैन था ना जो कॉम्बो था, वो पड़ गया। और 1000 रुपीज़ की हमारा कैबिनेट है। और 799 रुपीज़ का हमारा क्या है, एस एम पी एस हो गया। और 649 का हमारा कीबोर्ड माउस है। 649 का कीबोर्ड माउस लगाने के बाद हमें प्लस करना है उसके साथ एक हमारी SSD थी 1000 रुपीज़ की। वो मतलब थोड़ी आगे पीछे होती रहती है, पर 1000 की थी। हमें पड़ रहा है 7527। अगर आप इसके साथ स्क्रीन भी लेना चाहते हैं तो आपको 5 to 3000 लगाना पड़ेगा। मैं 4000 लगा रहा हूँ इसके आगे। तो ईज़िली हमें 11,000 का पड़ जाएगा ईज़िली। मतलब पीसी फुल बिल्ट पीसी है ये। तो गाइज़ मैं कैन आई रन इट वेबसाइट पे गया हूँ। उसके ऊपर जाके मैंने अपने सिस्टम की रिक्वायरमेंट डाल दी है। तो इसमें जाके आप सर्च मारते हैं सारी गेमों को, और मैं आपको उसकी परफॉर्मेंस दिखाता हूँ लाइन बाय लाइन। तो गाइस सबसे पहले हम GTA 5 को सर्च मार रहे हैं। GTA 5 में तो हमें अच्छी रिक्वायरमेंट तो मिल सकती है, पर लो सेटिंग पे ये 30 to 40 FPS दे रहा है इजीली। लो सेटिंग पे, मीडियम पे भी दे देगा 30 FPS तक। पर हाई में हमें थोड़े कम FPS देगा, पर हमें खेल सकते हैं। पर आप लो या मीडियम पे खेलोगे ना तो आपको अच्छा रहेगा। तो हम दूसरी गेम के भी दिखा देता हूँ मैं आपको।
तो गाइज ये माइनक्राफ्ट के हैं, माइनक्राफ्ट में तो बहुत अच्छे दे रहा है ये FPS। आप मतलब 4K तक भी खेल सकते हो इजीली, मतलब कोई इशू नहीं आएगा। ये वोलोरेंट के आगे हैं, वोलोरेंट में थोड़ा सा मतलब आगे पीछे हो रहा है पर सही है। तो गाइज ये PC बिल्ड था मतलब 12K के अंदर अंदर। जे आपको अच्छी लगी है वीडियो तो इसको लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और मेरे को अगली वीडियो के लिए ज़रूर बताएं मैं कितने का PC बिल्ड करूँ, और मेरे को ज़रूर बताना। थैंक यू।